सुनाओ जी, क्या हाल है, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। आप भी सुनाओ, ठीक हो? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह, बहुत प्यारा शौक है जी तुसा नहीं। अल्लाह कैसे ताला लगे जी परिंदे? बहुत खूबसूरत माशाल्लाह। अल्लाह ताला सलामत रखने ना ये तुसा ने गिल क्या है? जी। अल्लाह ताला तुसा ने इस शौक विच बरकत पान। आमीन। बहुत प्यारा शौक है माशा। माशाल्लाह जी। गाना तो जी। ये मेहमान नवाजी करने के साड़ी हाँ। इज्जत रखी कि नहीं बदारी पाई